Hi and welcome to Short Notes. In today's lecture, we will be discussing about the basic of soil mechanics. Soil mechanics is generally discovered by Karl Terzaghi, who is also known as father of soil mechanics. In soil mechanics, firstly we have to discuss the index properties, the ABCD of soil. In soil, generally the structures are soil structures, water molecules and some spaces of air. So we can describe it in three-phase diagram, which means at the bottom it is soil solids, then water and then air. Soil solids are denoted by WS, the weight of the solid, VS, the volume of the solid, WW, weight of the water, VW, volume of water, and then VA, volume of air. Air does not contain any of the weight. Now coming up to the first index property, that is water content. Water content jo hota hai, wo weight of water upon weight of solid hota hai, into 100%. It is always denoted in percentage. Okay, then it is void ratio. It is denoted by E. It is volume of void upon volume of solid. The volume of void is volume of air plus volume of water, is togetherly combinedly known as volume of void. Now the next is porosity. Porosity is volume of void upon total volume. It is just a reference of void ratio, volume of void upon volume of solid, and here in porosity it is volume of void upon total volume. Now next, coming up to the next, that is degree of saturation. Degree of saturation is the presence of water molecules in voids. So it is volume of water upon volume of void. The presence of water molecules in voids is degree of saturation. How much water is our soil is having, how much wet is our soil, that is degree of saturation. Ab air content ki baat karein ki what soil mein kitna air hai. So volume of air upon total volume is air content. Wahi par air void ki baat karein, to it is volume of air upon total volume. Ab hum relationship ki baat karein, to humare paas ek relation hai, eta A is equals to NAC, where N denotes porosity and AC denotes air content. Now next, our content is bulk density. Gamma bulk, which we can call density, gamma bulk is equal to total weight of soil upon total volume of soil. After that, we have dry density, gamma D is equal to weight of dry soil upon volume of dry soil. After that, we have saturated density. Saturated means we have completely filled soil with water. So gamma saturated is equal to W saturated upon total volume. अब हमारे पास एक रिलेशन है गामा सबमर्ज्ड इज इक्वल टू गामा सैचुरेटेड माइनस गामा डब्ल्यू. गामा डब्ल्यू इज जनरली द डेंसिटी ऑफ वाटर. अब हमारे पास जनरल प्रॉपर्टी है एक सारी की सारी डेंसिटीज के बीच में, तो गामा सॉलिड सबसे ज्यादा बड़ा होता है. गामा सॉलिड इज वेट ऑफ सॉलिड अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉलिड ओनली. फिर उसके बाद आता है गामा सैचुरेटेड, उसके बाद आता है गामा बल्क, उसके बाद गामा ड्राई एंड देन गामा सबमर्ज. सबमर्ज्ड हमेशा कम होता है क्योंकि हम पानी सॉइल को पानी के अंदर पूरा सबमर्ज कर देते हैं, तो अपथ्रस्ट की वजह से इसका वेट कम हो जाता है, इसीलिए डेंसिटी भी कम हो जाती है. अब हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप्स हैं जो हमें जानने बहुत ही ज़रूरी हैं फॉर फर्दर मूविंग इनटू द सॉइल. इन इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप्स को हम गामा एस इज इक्वल्स टू जी गामा डब्ल्यू से डिनोट कर सकते हैं, वेयर जी इज स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ द सॉइल. एस ई इज इक्वल्स टू डब्ल्यू जी, वेयर एस इज सैचुरेशन, E is void ratio, W is water content, and G is again specific gravity. अब porosity is equals to void ratio upon 1 plus void ratio. अब यहाँ पे क्योंकि E N की तरफ जा रहा है, इसीलिए E increase होगा, because N comes after E, तो E upon 1 plus E is N. अब अगला है हमारे पास void ratio is equals to porosity upon 1 minus porosity. अब क्योंकि N E से बड़ा है, मतलब E कम है, तो इसको जाने के लिए 1 माइनस एन करेंगे, तो कंफ्यूजन नहीं होना है एन और ई के फॉर्मूले में. अब वेट ऑफ सॉलिड इज इक्वल्स टू डब्ल्यू टोटल अपॉन 1 प्लस डब्ल्यू, दिस इज वाटर कंटेंट, स्मॉल डब्ल्यू इज वाटर कंटेंट. अब वॉल्यूम ऑफ सॉलिड इज इक्वल्स टू वी टोटल अपॉन 1 प्लस वॉइड रेशियो. उसके बाद गामा डी, हमारे पास ड्राई डेंसिटी फॉर्म करने के तीन फॉर्मूले हैं, दैट इज जी गामा डब्ल्यू अपॉन 1 प्लस ई, गामा बी अपॉन 1 प्लस डब्ल्यू, दैट इज वाटर कंटेंट, and 1 minus eta a g gamma w upon 1 plus wg. This is third formula. हमारे पास एक और formula है gamma bulk निकालने के लिए, that is g plus se gamma w upon 1 plus e, where s is degree of saturation, e is void ratio, gamma w is bulk density of water. Now gamma saturated is equals to g plus e upon 1 plus e gamma w. Again gamma w is density of water. Coming up to the practical approach of index properties. Now the first is water content. Water content nikalne ke liye hame soil ka sample lena hai, use ek container mein rakhna hai, empty container ka weight w1, soil sample ke sath container ka weight w2, aur 24 hours dry karne ke baad w3. 24 hour dry karne ka format hai, 106 degree mein
करेंगे फॉर नॉर्मल सॉइल, 60 डिग्री में करेंगे फॉर ऑर्गेनिक सॉइल, 80 डिग्री फॉर जिप्सम सॉइल. बिकॉज इन ऑर्गेनिक सॉइल इफ वी बर्न इट मोर देन 60 डिग्री सेल्सियस ऑर्गेनिक मैटर विल बर्न आउट. इन जिप्सम 80% से मोर करने पर स्ट्रक्चरल वाटर डिसिपिएट हो जाएगा. ओवन ड्राई मेथड के लिए हमारे पास वाटर कंटेंट इज ऑलवेज वेट ऑफ वाटर अपॉन वेट ऑफ सॉइल. वेट ऑफ वाटर अपॉन वेट ऑफ सॉइल निकालने के लिए हमें सबसे पहले W2 - W3 करना पड़ेगा, मतलब सॉइल सैंपल का वेट माइनस ड्राई सॉइल सैंपल का वेट. उसके बाद हम करेंगे W3 - W1, दैट इज वेट ऑफ सॉइल W3 - W1. तो हमारे पास सिर्फ सॉइल का वेट आ गया है और हमारे पास सिर्फ वाटर का वेट आ गया. अगला मेथड होता है सैंड बाथ मेथड. इसमें हम एक कंटेनर लेते हैं, उसमें हम सैंपल को डायरेक्टली हीट करते हैं और सैंपल जब हीट होता रहता है तो उसे सैंड बाथ कहते हैं. क्योंकि इसमें हमारा टेम्परेचर के ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं होता, इसीलिए अप्रोप्रिएबल मेथड नहीं है. उसके बाद होता है एक अल्कोहल मेथड. हम सॉइल के सैंपल के ऊपर अल्कोहल डाल देते हैं और सॉइल को डायरेक्टली बर्न कर देते हैं, फ्लैश बर्निंग जिसे हम कहते हैं. अल्कोहल ही इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि अल्कोहल वाटर के साथ ईजिली मिक्स हो जाता है, कैरोसिन ईजिली मिक्स नहीं होता. अगला हमारे पास है कैल्शियम कार्बाइड मेथड. दिस इज अ केमिकल अप्रोच. हम कैल्शियम कार्बाइड डाल देते हैं सॉइल के अंदर. कैल्शियम कार्बाइड सॉइल के वाटर के साथ मिलकर के C2H2 और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है. इसीलिए सॉइल के अंदर का सारा वाटर हाइड्रोक्साइड के फॉर्म में बाहर आ जाता है. तीसरा होता है रेडिएशन मेथड. हम स्टील के दो पाइप्स लगा देते हैं. एक तरफ से हम C60 आइसोटोप को डाल देते हैं सॉइल के अंदर और दूसरी तरफ हम एक रिकॉर्डर डाल देते हैं. अब आइसोटोप से निकलने वाली सारी की सारी रेडिएशन जितनी भी हमारी रिकॉर्डर में रीड होंगी वो हमारा सॉइल का वाटर कंटेंट दिखाएगा. हमारे पास तीसरा होता है टॉर्शन बैलेंस मेथड. हम एक तरफ सॉइल का सैंपल रख लेते हैं और दूसरी तरफ हम इंफ्रारेड से उसे हीट करते हैं. अब इन सॉइल्स को हाईली हाइड्रोस्कोपिक होने की वजह से डायरेक्ट हीट किया जाता है और उसी समय वेट लिया जाता है. दिस इज इंस्टेंट वेट मेथड. तो टॉर्शन बैलेंस मेथड इज फॉर दैट. अगला हमारे पास पिकनोमीटर टेस्ट है, जिसमें हम चार सैंपल्स लेते हैं. W1 फॉर एम्प्टी वेट ऑफ कंटेनर, W2 फॉर सॉइल सैंपल वेट, W3 फॉर सबमर्ज वाटर वेट सॉइल विद टोटल वाटर ओवर इट, एंड W4 फॉर ओनली वाटर. अब इसमें हम पिकनोमीटर टेस्ट में हम वाटर कंटेंट निकालने के लिए W2 - W1, W3 - W4. देखिए एंटी क्लॉकवाइज W1, W2, W3, W4. उसके बाद G-1/G माइनस करेंगे 1 के साथ होल और उसके बाद 100%. वाटर कंटेंट इज ऑलवेज डिनोटेड इन परसेंटेज. अब मैं बात करूं सॉइल सॉलिड के वेट की, तो W3 - W4 G/G-1, दिस इज वेट ऑफ सॉइल सॉलिड्स. अब हम बात करते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी की, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी G = वेट ऑफ सॉइल वॉल्यूम अपॉन वेट ऑफ सेम वाटर वॉल्यूम. इसे हम γB/γW से भी डिनोट कर सकते हैं क्योंकि डेंसिटी आ जाती है. अब इफ केरोसिन इज यूज इन प्लेस ऑफ वाटर, अगर हम पिकनोमीटर टेस्ट में केरोसिन यूज करें वाटर की जगह, तो हम स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ वाटर की जगह स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ केरोसिन लेंगे. वेट ऑफ सॉइल अपॉन वेट ऑफ केरोसिन इनटू स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ केरोसिन. अब हम यूनिट वेट, अगर ड्राई डेंसिटी वेट की बात करें, जिसे हम गामा से डिनोट कर रहे थे अभी, गामा हमें कोर कटर मेथड से मिलता है, जिसमें हम सॉइल का वेट अपॉन उसका वॉल्यूम कर देते हैं. तो γB = वेट ऑफ सॉइल एंड कटर अपॉन वॉल्यूम ऑफ कोर कटर. इसके बाद हमारे पास वाटर डिस्प्लेसमेंट मेथड होता है, सबमर्ज डेंसिटी मेथड होता है और सैंड रिप्लेसमेंट मेथड होता है यूनिट वेट ऑफ डेंसिटी करने के लिए. ये हम प्रैक्टिकल एग्जांपल्स में देखेंगे. ओके गाइस, दिस इज ऑल अबाउट बेसिक्स ऑफ सॉइल मैकेनिक्स. ये सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए, इसीलिए हम आगे बढ़ पाएंगे. थैंक यू.